नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड द्वारा करवाई जाने वाली LDC टाइपिंग की। टाइपिंग के साथ साथ इसमें एफिशिएंसी का टेस्ट भी होता है, तो इन दोनों की ही बात करेंगे। टाइपिंग का तो मोस्टली आप लोग जानते हैं, काफ़ी सॉफ्टवेयर भी हैं। ज़्यादा जो नहीं जानते वो है एफिशिएंसी, तो एफिशिएंसी की भी देखेंगे और टाइपिंग की भी देखेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है, टाइपिंग और एफिशिएंसी का कितना रोल है। LDC की एग्जाम में का जो एग्जाम पैटर्न है उसमें 2 फेज है। पहले में रिटन टेस्ट हो रहा है, दूसरी फेज में होगा टाइपिंग और एफिशिएंसी टेस्ट। एफिशिएंसी को हिंदी में कहते हैं दक्षता। तो पहली फेज जो होती है वो है फेज फर्स्ट और दूसरी फेज है टाइपिंग और एफिशिएंसी वाली। फेज फर्स्ट में आपके 100 + 100 टोटल 200 मार्क्स का होगा, और जो सेकेंड फेज होगी टाइपिंग के लिए तो उसमें हिंदी की टाइपिंग है और इंग्लिश की टाइपिंग। इसके साथ साथ इसमें एफिशिएंसी भी है, दोनों की दक्षता परीक्षा, हिंदी में इसको कहते हैं दक्षता परीक्षण। इन चारों का जो टोटल होगा वो होगा 100 मार्क्स। तो एक स्थिति तो स्पष्ट है कि जिस किसी भी कैंडिडेट के 200 में से अगर मार्क्स कम है तो वो यहाँ पर ज़्यादा स्कोर कर सकता है, या किसी के रिटन एग्जाम में यानी फेज फर्स्ट में ज़्यादा मार्क्स हैं और टाइपिंग और एफिशिएंसी में उसके कम मार्क्स हैं, तो वो भी पीछे रह सकता है, क्योंकि उसको 100 में से भी अभी और मार्क्स लाने हैं। तो जिनके कम मार्क्स हैं उनको ज़्यादा इस पर ध्यान देना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर स्कोर कर सकते हैं। इसमें 10-10 मिनट का ही टेस्ट होता है। ड्यूरेशन देखा जाए तो टाइपिंग होती है हिंदी की और हिंदी की एफिशिएंसी होती है। ऐसे ही अंग्रेजी की टाइपिंग होती है 10 मिनट और 10 मिनट एफिशिएंसी होती है। एफिशिएंसी यानी दक्षता परीक्षण, एफिशिएंसी टेस्ट। कुल मिलाकर ये 40 मिनट का होता है, 40 मिनट्स। 40 मिनट की एफिशिएंसी टाइपिंग और एफिशिएंसी के लिए काफ़ी सॉफ्टवेयर आते हैं। हम जो अभी आपको बता रहे हैं वो है सोनी टाइपिंग ट्यूटर सॉफ्ट। ये मैंने चालू कर लिया है, सोनी टाइपिंग सॉफ्टवेयर। मोस्टली सभी लोग इसके बारे में जानते हैं। इससे पहले जो RPSC की एग्ज़ाम हुई थी या जो राजस्थान हाईकोर्ट की एग्ज़ाम हुई थी, दोनों ही परीक्षाओं में काफ़ी लोगों ने इसको पहले यूज में भी लिया है। और अभी जो RSM SSB की IA और LDC की एग्ज़ाम है उसके लिए भी ये एक स्पेशल वर्जन इसका निकाला गया। तो इसमें सबसे पहले हम देखते हैं, पहले टाइपिंग देख लेते हैं, फिर एफिशिएंसी देखते हैं। तो टाइपिंग में लर्न टाइपिंग है, और लर्न टाइपिंग में सिर्फ आपको टाइपिंग सिखाई जाती है। इंग्लिश टाइपिंग बिल्कुल फ्री है, हिंदी पेड है। सबसे पहले आपको बताया जाएगा कि आपको अंगुलियां कीबोर्ड पर कहाँ रखनी है। उसके बाद आपको एक एक करके अक्षर आपको सीखने होते हैं, जिनको आप आसानी से सीख सकते हैं। फिंगर की पोजीशंस आपको बताई जाती हैं। बैक स्पेस के लिए आपको सेटिंग्स दी गई हैं, क्योंकि काफ़ी एग्ज़ाम में बैक स्पेस बंद होता है, कुछ में नहीं होता है। तो आप अपनी सुविधा के अनुसार इसको यहाँ से सेटिंग से चेंज कर सकते हैं। ऐसे ही कीबोर्ड को आप हाइड और शो कर सकते हैं। जैसे ही आपको अंगुलियों को सब सारी ये की याद हो जाए कीबोर्ड की, तब आप वर्ड्स की प्रैक्टिस करें। वर्ड्स की प्रैक्टिस पूरी हो जाए फिर आप पूरे पैराग्राफ की प्रैक्टिस करें। इस तरीके से ये स्टेप बाय स्टेप चलता है। 1 से लेके 4 स्टेप में आपको पूरी टाइपिंग सिखा देता है। जैसे ही आपको टाइपिंग सीख जाते हैं, आपको सारे कीज याद हो जाती हैं, उसके बाद आप सेकंड स्टेप में जाते हैं टेक टेस्ट में। यहाँ आप पूरे टेस्ट ले सकते हैं। सेटिंग्स इधर भी है, वर्ड हाईलाइट की भी हैं, नो हाईलाइट भी हो सकता है, एक सिंगल लेटर को हाईलाइट करें वो भी हो सकता है। टोटल 100 इसमें एक्सरसाइज है। मोस्टली ये पैराग्राफ वाइज मोड कहलाता है, क्योंकि इसमें आपको ऊपर पैराग्राफ दिया जाता है, आपको फिर नीचे टाइप करना होता है। लेकिन ये RSSB LDC में इसके आने की संभावना भी है, लेकिन कम है थोड़ी। इसका कारण अभी मैं आपको बताता हूँ। पीछे 3 परीक्षाएँ हुई हैं। एक RPSC ने LDC करवाई थी, 2013 की भर्ती थी LDC की, जिसकी एग्ज़ाम 2017 में हुई थी। उसमें आए थे लाइन वाइज पैटर्न, जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ। उससे पहले ये है लाइन वाइज पैटर्न। आपको एक एक लाइन दी जाती है, उसको आपको टाइप करना होता है। जैसे ही आप उस पर एंटर क्लिक करते हैं, आगे की लाइन उसमें ओपन होती रहती है। ये पैटर्न इससे पहले 3 बार आ चुका है। सूचना सहायक की परीक्षा में 2013 में भी आया था, और राजस्थान विधानसभा की परीक्षा में भी आया था, और पीछे की 3 एग्जाम में आ चुका है, केवल हाईकोर्ट को छोड़ के। राजस्थान गवर्नमेंट की तीनों एग्जाम में ये आ चुका है, तो इसके आने की संभावना ज़्यादा है। इसके अकॉर्डिंग भी ये आपके लिए वर्जन सूटेबल रहेगा। इसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों का आप टाइपिंग का टेस्ट ले सकते हैं।
आप चाहते हैं कि अगर आपको हिंदी टाइपिंग नहीं लेनी तो आप यहाँ से स्किप कर सकते हैं, स्किप सेक्शन, और फिर जो नेक्स्ट इंग्लिश की टाइपिंग आपके लिए ओपन हो जाएगी। जैसे ही आप ये दोनों सेक्शन कंप्लीट कर लेंगे तो आपको रिजल्ट डिस्प्ले कर दिया जाएगा। रिजल्ट आपको अकॉर्डिंग टू टाइपिंग पैटर्न ही दिखाएगा कि किस तरीके से आपके वहाँ मेन एग्जाम में मार्किंग होती है। वैसे ही आपको यहाँ बताते हैं कि मिनिमम स्पीड LDC में आप लोगों को जो चाहिए होती है, यहाँ पर आपको 25 में से मार्क्स शो कर रहा है। हिंदी, ये इंग्लिश टाइपिंग के हैं मार्क्स, मैक्सिमम मार्क्स, और ये हिंदी के हैं। क्योंकि मैंने टेस्ट लिया नहीं इसलिए इसमें 0 ही शो कर रहा है। आप लेंगे तो आपको उसके अकॉर्डिंग ये मार्क्स और स्पीड शो कर देगा। 9 मार्क्स आपको चाहिए होते हैं दोनों में, हिंदी में और इंग्लिश में मिनिमम क्वालिफाई करने के लिए। अगर आप दोनों में क्वालिफाई करते हैं मिनिमम 9 मार्क्स के साथ, तभी आप क्वालिफाइड हैं। अगर आपकी स्पीड अच्छी है और आपको पूरे 25 में से 25 मार्क्स चाहिए तो इसके लिए आपकी इंग्लिश में स्पीड होनी चाहिए 50 वर्ड्स पर मिनट, 50 शब्द प्रति मिनट, और हिंदी में आपकी स्पीड होनी चाहिए 40 शब्द प्रति मिनट। अगर इतनी आपकी स्पीड है तो आप पूरे में से पूरे मार्क्स ला सकते हैं। ये बात तो है टाइपिंग की। इसीलिए मैं कह रहा था कि अगर किसी की स्टूडेंट की अच्छी तैयारी नहीं थी, पेपर अच्छा नहीं गया, तो वो यहाँ उस चीज़ को कवर कर सकता है। लाइन वाइज पैटर्न के अकॉर्डिंग पिछले एग्जाम हुई है, इस बार भी होने की संभावना है। चेंज हो, अगर पैराग्राफ वाइज हो तो भी कोई दिक्कत नहीं, पैराग्राफ वाइज टाइपिंग पे आप कर सकते हैं। टाइपिंग में इस चीज़ से इतना कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपको टाइपिंग आनी चाहिए। तो अगर आती है तो आप पैराग्राफ वाइज भी कर लेंगे और लाइन वाइज भी कर लेंगे, इसमें ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एफिशिएंसी की बात करें तो लास्ट टाइम जो आई थी RPSC LDC की, उसमें उन लोगों ने केवल एक्सेल की एफिशिएंसी दी थी। पहले वर्ड की सिलेबस में लिखी थी लेकिन दी नहीं थी उन्होंने। तो एक्सेल की एफिशिएंसी देख लेते हैं कैसी होती है। वर्ड की भी बता देंगे, हो सकता है इस बार आ जाए। ये एक्सरसाइज फर्स्ट मैं अभी शुरू करता हूँ। एफिशिएंसी में करना कुछ नहीं होता, आपको केवल डाटा दिया जाता है जिसके आपको डाटा एंट्री करनी होती है। एक एक्सेल की तरह की शीट दिखती है। एक्चुअल में ये एक्सेल होता नहीं है। इसमें आपसे एक फॉर्मूला पूछा जाता है, 1 या 2 तरह के काफ़ी सिंपल फॉर्मूले पूछे जाते हैं, लेकिन फिर भी आप अच्छे लेवल के जो नॉर्मल काम में आते हैं एक्सेल के फॉर्मूले, उनको आपको नॉलेज होना ज़रूरी है। और यहाँ पर आपको डाटा दिया जाता है, उसको आपको फिल करना होता है। जो पहले A कॉलम में दे रखा है उसको C में टाइप कर दीजिए, और जो B कॉलम में दे रखा है उसको D में टाइप कर लीजिए। इस तरीके से आपको ये टेस्ट लेना होता है। इसमें भी वही है, पहले हिंदी की एफिशिएंसी फिर इंग्लिश की। आप इसको अगर टाइम से पहले स्किप करें तो कर सकते हैं। ऐसे ही ये इंग्लिश की एफिशिएंसी हो जाएगी और आखिर में आपको पूरा रिजल्ट डिस्प्ले कर दिया जाएगा। ये एक ही सेल आपने टाइप किया था तो ये ग्रीन में दिखा रहा मतलब सही है, बाकी किए नहीं। और इसमें भी आपको मार्क्स अकॉर्डिंग टू पैटर्न दिखा दिए जाएंगे। तो ये जो पूरा 100 मार्क्स का है, ये पूरा आप इसी एक सॉफ्टवेयर से आप कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर का नाम है सोनी टाइपिंग ट्यूटर, और इसकी जो वेबसाइट है वो है sonytypingtutor.com, जो आप गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं। कोई